मेरा नाम संदीप है। मेरी उम्र अभी 28 साल की है। मैं अपने शरीर को हमेशा मेंटेन करके रखता हूँ, जिस वजह से मेरा शरीर खूबसूरत दिखता है। मेरी काजल नाम की एक गर्लफ्रेंड थी, जिससे कि अब मेरी शादी हो गई है। मैं अपनी पत्नी काजल के साथ बहुत ज़्यादा खुश रहता था। मैं एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता हूँ और शाम को घर वापस आता हूँ। मेरे घर में माता पिता के साथ मैं और मेरी पत्नी रहते हैं। एक बार मेरी ज़िंदगी में नया मोड़ आया। मेरी पत्नी अपने मायके गई हुई थी, क्योंकि उसकी मम्मी की तबीयत कुछ ख़राब चल रही थी। मैं अपने ऑफिस गया हुआ था, तो मेरी पत्नी ने मुझे कॉल किया और बोली कि शाम को तुम भी आ जाना। अब उसकी मम्मी की तबीयत खराब थी, तो मैं भी शाम को उसके गांव चला गया। मुझे वहां पहुंचने ही शाम कुछ ज़्यादा ही हो गई थी, जिस वजह से मैं वहां पर सबसे मिल नहीं पाया और खाना खाने के बाद सो गया। अब सुबह हो गई थी और सुबह के 7 बज रहे थे। तभी मेरी पत्नी काजल ने मुझे उठाया और मुझसे सबका परिचय करवाने लगी। मैं सबसे मिला, लेकिन जब उसने मुझे अपनी चाची से मिलवाया तो मैं उन्हें देखता ही रह गया। दोस्तों, अब मैं आपको क्या बताऊं, वो गजब की लग रही थी। उनकी उम्र उस समय 37 साल की थी, लेकिन फिर भी वो कमाल की थी। मेरा तो मन कर रहा था कि अब मैं इनको देखता ही रहूं। मेरी पत्नी ने बताया कि उनका नाम माया है। अब मैं माया आंटी से बात करने के लिए मौके का तलाश करने लगा। सच बताऊं तो मुझे पहली ही नज़र में उनसे प्यार हो गया। मैं जब भी उनको देखता तो उनसे बात करने की कोशिश करता। इसी तरह वहाँ पर मुझे 2 दिन बीत गए। सुबह की बात है, जब मैं उन्हीं आंटी के घर में बैठा हुआ था, तब मैंने उनसे उनके पति के बारे में पूछा, तो उन्होंने बताया कि वो तो हमेशा बाहर ही रहते हैं और साल में 1 या 2 बार ही घर आते हैं। उनके मुंह से ये बात सुनकर मैं मन ही मन में बहुत ज़्यादा खुश हुआ कि चलो अब तो बात बनने वाली है। फिर बातों ही बातों में मैंने उनसे पूछ लिया कि आंटी अंकल का तो किसी के साथ चक्कर चल रहा होगा। तो उन्होंने कहा, हाँ यही तो बात है, जिस वजह से वो जल्दी घर नहीं आते हैं। हम दोनों यही सब बातें कर ही रहे थे कि तभी वहाँ पर मेरी पत्नी काजल आ गई और उसने मेरा सारा प्लान चौपट कर दिया। मुझे अपनी पत्नी पर उस समय ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, लेकिन मैं उसके साथ बाहर चला गया। लेकिन एक बात तो थी कि आंटी भी मुझसे बात करने में रुचि रखने लगी थी। अब हम जब भी मिलते थे तो खूब हंसी मजाक करते थे। मेरा मन अब आंटी की तरफ से हट ही नहीं रहा था। लेकिन फिर मेरी जिंदगी ने एक बार मोड़ लिया और मेरे बॉस ने मुझे कॉल किया और बोला कि आप आओ, तुमसे ज़रूरी बात करनी है। दोस्तों, वहाँ से जाने का मेरा मन तो नहीं कर रहा था, लेकिन अब क्या करें, बॉस का बात मानना भी ज़रूरी थी। जिस वजह से मैं वहां से चला गया और अपने ऑफिस पहुंच गया। पूरे दिन तो दोस्तों मैंने ऑफिस का काम ही नहीं किया। पूरे दिन मैं माया आंटी के ख्यालों में ही डूबा रहा। अब मेरी और आंटी की बात फोन पर होती है। मैं उनसे फोन पर अब कुछ ज्यादा ही खुलकर बातें करने लगा था। अब वो मुझे अपने पास बुलाती हैं और ये भी कहती हैं, आ जाओ, अब रहा नहीं जाता है। लेकिन इधर मुझे काम से फुर्सत ही नहीं मिलता कि मैं उनके पास जाऊं। मैंने उनसे कह दिया था कि चलिए आंटी, अब मैं संडे को आपके पास ज़रूर आऊँगा। अब मैं संडे के इंतज़ार में था। खैर संडे आ गया और मैं आंटी के पास चला भी गया। फिर हम दोनों ने कुछ बातें की और उसने खाना बनाया। फिर हम खाना खाए और मज़ा किया। दोस्तों, उस दिन मैं बहुत ज़्यादा खुश था। अब तो हमारा हमेशा का काम हो गया था। मुझे जब भी टाइम मिलता था मैं उनके पास चला जाता था। यह कहानी आप लोगों को कैसी लगी, कृपया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और ऐसी ही मस्त कहानियाँ देखने और सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।